हेलो याचना जी, आपका फोन आया है। कृपया करके अपनी फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। याचना जी, बहुत जरूरी किसी को आपसे बात करना है, पर्सनल बातें करनी है। सो कृपया करके कॉल पे ध्यान दीजिए और बात कीजिए। याचना जी, आप कहाँ पे भेजे हैं? कुछ बात करना है, पर्सनल बातें करनी है। सो कृपया करके कॉल पे ध्यान दीजिए और बात कर लीजिए, वरना फोन कट जाएगा। याचना जी, प्लीज पिक अप द कॉल। बात को समझिए और फोन उठा लीजिए, पर्सनल बातें करनी है आपसे।